Hello viewers, this is Professor Dr. Waseem Ai Khan from Sri Shivaji Law College Parbhani, Maharashtra. I welcome all the viewers to the lecture series of Criminal Procedure Code. So today we will discuss section 439 of Criminal Procedure Code, which dealt with power of session court and high court to grant a bail. So in this particular section, how the bail can be granted by a session court and high court is discussed. So in the previous three lectures we have discussed three sections. In first one, section 436, we have discussed which dealt with bail in bailable offence. In second, we have discussed section 437, which dealt with power of lower court to grant a bail in case of a non-bailable offence. And in the third lecture, we have discussed provision of anticipatory bail, which is discussed under section 438 of Criminal Procedure Code. So if you want to watch those lectures, you can watch those lectures from my YouTube channel. You can select the playlist of Criminal Procedure Code, where you will get that particular three lectures. So let us proceed towards our topic. अब यहाँ पर introduction हमने already discuss किया हुआ है कि bail किस लिए है और arrest क्यों किया जाता है, कि whenever the accused committed any offence, police used to arrest that person and kept that person in custody, whether it may be in a police custody or magistrate custody. So the aim of custody is to make available that person before the court of law as and when required. कस्टडी का मतलब क्या होता है, कि उसको जब कभी भी उसकी जरूरत पड़ी कोर्ट में तो इजीली हम उसको अवेलेबल करा सकते हैं, इसलिए कस्टडी में रखा जाता है उसको. लेकिन दूसरे तरफ क्या हमने रिफॉर्मेटिव थ्योरी अडॉप्ट करने वाली है, और रिफॉर्मेटिव थ्योरी ये कहती है कि हम अक्यूज्ड अगर है भी तो उसको हमको सुधारना चाहिए. तो रिफॉर्मेटिव थ्योरी का तकाजा ये है कि हम दोनों का बैलेंस मेंटेन करें, एक तो पर्सन को अननेसेसरी हम कस्टडी में भी ना रखें और दूसरे तरफ उसको अननेसेसरी हम छोड़ भी ना दे. तो ये एक जो बैलेंस मेंटेन करने के लिए बेल का प्रोविजन है, क्योंकि कस्टडी में इसलिए रखा जा रहा है कि जब कभी जरूरत पड़ी तो उसको कोर्ट में लेकर आए. लेकिन वही सिचुएशन फॉर एग्जांपल हम अगर उसको बेल पे छोड़े तो उसकी लिबर्टी भी कर्टेल नहीं होगी, वो सोसाइटी में रहेगा, रिफॉर्मेशन आएगा उसमें. और दूसरे तरफ उसको कंडीशन पे छोड़े बेल पे कि जब कभी भी हम तुझे कोर्ट में बुलाए तुझे आना पड़ेगा, और अगर नहीं आया तो तेरी बेल रिजेक्ट हो जाएगी. तो वो डर से, बेल रिजेक्ट होने के डर से वो कोर्ट में आएगा. तो जिसके वजह से हम उसको कस्टडी में रख रहे थे कि वो जब हम बुलाए जब आना तो वो ऐसा भी आ रहा है बेल पे रहने के बाद भी, इसलिए बेल का कंसेप्ट आया. तो ये कंसेप्ट था बेल का. अब हम मूव करते हैं सेक्शन 439 की तरफ. सो सेक्शन 439 डील्स विद स्पेशल पावर ऑफ हाई कोर्ट और कोर्ट ऑफ सेशन रिगार्डिंग बेल. We have discussed section 437, in which the power of lower court to grant a bail in case of a non-bailable offence. Lower court का power था non-bailable offence में bail grant करने का. अब यहाँ पर high court और session court का power है bail grant करने का non-bailable offence में. अभी देखो, a high court or court of session may direct. So whenever if the person applies for grant of bail before the court of session or high court, then a high court or court of session may direct that any person accused of an offence and in custody be released on bail, and if the offence is of the nature specified in subsection 3 of section 437, may impose any condition which it considers necessary for the purposes mentioned in that subsection. Ab dekho ki whenever the person apply before the high court or session court for grant of bail, then High court or session court may direct that any person accused of an offence in the custody be released on bail. High court or session court क्या दे सकता है कि ऐसे person को bail पे छोड़ा जाए. And if the offence is of the nature, और कौन सा offence है, which is specified in subsection 3 of section 437. अब subsection 3 of section 437 हमने already discuss किया है. सबसेक्शन 3 ऑफ सेक्शन 437 में क्या बताने वाला है, ऐसा ऑफेंस जिसमें पनिशमेंट 7 साल तक या 7 साल से ज्यादा हो. एक ऐसा ऑफेंस जो ऑफेंसेस अगेंस्ट स्टेट चैप्टर में आता है, ऐसा ऑफेंस जो ऑफेंसेस अगेंस्ट प्रॉपर्टी चैप्टर में आता है, ऐसा ऑफेंस जो ऑफेंसेस अगेंस्ट बॉडी के चैप्टर में आता है.
या उनका अबेटमेंट, उनकी कॉन्स्पिरेसी, उनका अटेम्प्ट। तो ऐसे पर्सन को लोअर कोर्ट भी बेल पे छोड़ सकता है और यहां पर सेशन कोर्ट और हाई कोर्ट को भी बेल पे छोड़ने का पावर है। ये जो जितने हमने पार्ट अभी सेक्शन डिस्कस किए हैं, ऑफेंसेस अगेंस्ट स्टेट में सेडिशन भी आता है, ऑफेंसेस अगेंस्ट प्रॉपर्टी में डकैती विद मर्डर भी आता है सेक्शन 396, ऑफेंसेस अगेंस्ट बॉडी में 302 भी आता है, 307 भी आता है, 302 पनिशमेंट फॉर मर्डर, 307 पनिशमेंट फॉर अटेम्प्ट टू मर्डर, बराबर है। 376 भी आता है, रेप भी आता है, मतलब सीरियस ऑफेंसेस से लेकर नॉर्मल ऑफेंसेस से सीरियस ऑफेंस तक सब आते हैं। देखो सेक्शन 437 सब क्लॉज 3 में जितने ऑफेंसेस बताए वाले हैं, अगर वो ऑफेंसेस का अक्यूज्ड अगर सेशन कोर्ट या हाई कोर्ट के पास अप्लाई करता है बेल के लिए, तो हाई कोर्ट या सेशन कोर्ट उसको बेल पे छोड़ सकते हैं, बराबर है। बट कब छोड़ेंगे? मे इंपोज एनी कंडीशन विच इज इट कंसिडर नेसेसरी फॉर द पर्पज मेंशन इन दैट सबसेक्शन। जब छोड़ेंगे तो कुछ कंडीशन इंपोज करेंगे जो कि नेसेसरी है। हमने ऑलरेडी कंडीशन देखा कि जब कभी भी कोर्ट में तुझे बुलाया जाए आना पड़ेगा, ऑफेंस नहीं करना पड़ेगा, कोई किसी विटनेस को डराना धमकाना नहीं पड़ेगा, ये कंडीशन है जो कोर्ट इंपोज करता है उसको बेल पे छोड़ते वक्त। तो सेशन कोर्ट और हाई कोर्ट भी यही करेगा उसको बेल पे छोड़ते वक्त। बट एनी कंडीशन इंपोज बाय मैजिस्ट्रेट व्हेन रिलीजिंग एनी पर्सन ऑन बेल बी सेट असाइड और मोडिफाइड। बट एकाधी कंडीशन जो मैजिस्ट्रेट ने इम्पोज किया जब बेल पे छोड़ते वक्त, वो सेट असाइड भी की जा सकती है एकाधी कंडीशन, और उसका मोडिफिकेशन भी हो सकता है, उसका चेंज भी हो सकता है वो कंडीशन का। अब प्रोवाइडेड दैट द हाई कोर्ट और कोर्ट ऑफ सेशन शाल बिफोर ग्रांटिंग बेल टू अ पर्सन हु इज अक्यूज्ड ऑफ एन ऑफेंस विच इज ट्राइबल एक्सक्लूसिवली बाय द कोर्ट ऑफ सेशन और विच दो नॉट सो ट्राइबल इज पनिशेबल विद इंप्रिजनमेंट फॉर लाइफ गिव नोटिस ऑफ द एप्लीकेशन फॉर बेल टू द पब्लिक प्रोसिक्यूटर अनलेस इट इज फॉर रीजन टू बी रिकॉर्डेड इन राइटिंग ऑफ ओपिनियन दैट इट इज नॉट प्रैक्टिकेबल टू गिव सच नोटिस। क्या होगा कि जब कभी भी ऐसा ऑफेंस जो एक्सक्लूसिवली ट्राइबल बाय सेशन कोर्ट है, या ऐसा ऑफेंस जो एक्सक्लूसिवली ट्राइबल बाय सेशन कोर्ट नहीं है बट उस ऑफेंस में लाइफ इंप्रिजनमेंट अगर है, तो उस सिचुएशन में क्या होगा कि पब्लिक प्रोसिक्यूटर को नोटिस देना बहुत ज्यादा जरूरी है। पब्लिक प्रोसिक्यूटर को नोटिस दी जाएगी कि ऐसी ऐसी बेल की एप्लीकेशन आई हुई है कोर्ट के सामने, आपका कहना क्या है ये बेल से रिलेटेड आप कहो, ये उसको नोटिस देना ही पड़ेगा पब्लिक प्रोसिक्यूटर को। अगर पब्लिक प्रोसिक्यूटर को नोटिस नहीं दिए तो व्हाई द नोटिस इज नॉट गिवन टू पब्लिक प्रोसिक्यूटर द रीजन मस्ट बी मेंशन, कि रीजन स्पेशल रीजन मेंशन करना पड़ेगा पब्लिक प्रोसिक्यूटर को नोटिस किस लिए नहीं दिए इसका। तो अगर एक्सक्लूसिवली ट्राइबल बाय सेशन कोर्ट कोई ऑफेंस है या लाइफ इंप्रिजनमेंट है लेकिन सेशन ट्राइबल नहीं है, ये दोनों सिचुएशन में पब्लिक प्रोसिक्यूटर को नोटिस देना पड़ेगा बेल ग्रांट या रिजेक्ट करने के पहले। अ हाई कोर्ट और कोर्ट ऑफ सेशन में डायरेक्ट दैट एनी पर्सन हु हैज बीन रिलीज्ड ऑन बेल अंडर दिस चैप्टर बी अरेस्टेड एंड कमिट हिम टू कस्टडी। के हाई कोर्ट और सेशन कोर्ट को पावर है कि ऐसा पर्सन जिसको बेल पे छोड़ा गया है उसको वापिस से अरेस्ट करके कस्टडी में भी डाला जा सकता है। कोर्ट को लगा कि इसने कोई कंडीशन का वायलेशन किया या कंडीशन माना नहीं, तो कोर्ट उसको अरेस्ट करके कस्टडी में भी ले सकता है बेल पे छोड़ने के बाद भी। अभी देखो सर्कमस्टांसेस इन विच रिलीज ऑन बेल इज मैंडेटरी। अब कुछ सिचुएशन ऐसे है कि जिसमें बेल पे छोड़ना मैंडेटरी है, कोर्ट कैनॉट रिजेक्ट द बेल ऑफ अक्यूज्ड पर्सन, अक्यूज्ड की बेल को रिजेक्ट कर ही नहीं सकता कोर्ट, उसका राइट है अक्यूज्ड का। अब वो सिचुएशन हम डिस्कस करेंगे। द फर्स्ट वन इज वेयर द अरेस्टी इज नॉट अक्यूज्ड ऑफ अ नॉन बेलेबल ऑफेंस। इफ द अक्यूजेशन लेबल्ड अगेंस्ट द अक्यूज्ड पर्सन इज नॉट अ नॉन बेलेबल ऑफेंस, इफ द अक्यूज्ड हैज कमिटेड अ बेलेबल ऑफेंस, अक्यूज्ड ने अगर बेलेबल ऑफेंस किया तो बेलेबल ऑफेंस में बेल पे छोड़ना मैंडेटरी है, इट इज द राइट ऑफ अक्यूज्ड पर्सन टू गेट अ बेल, बेल अक्यूज्ड का राइट है। सेकंड वन इज where the investigation is not completed within the time prescribed, section 167 sub clause 2, agar
इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं होती है प्रिस्क्राइब टाइम में, जो प्रिस्क्राइब टाइम सेक्शन 167 सब क्लॉज 2 में बताया हुआ है, वहां पर बताया वाला है 90 डेज और 60 डेज का टाइम बताया वाला है कि अगर कुछ सीरियस ऑफेंसेस है जिसमें इन्वेस्टिगेशन अगर 90 डेज में खत्म नहीं होती है और अक्यूज्ड अगर जेल में है तो 90 डेज खत्म होने के बाद अक्यूज्ड एज ऑफ राइट बेल क्लेम कर सकता है, और लेस सीरियस ऑफेंस में 60 डेज का टाइम है। अगर 60 डेज में इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं होती है, मतलब चार्जशीट फाइल नहीं होती है, और अगर अक्यूज जेल में है तो वो एज ऑफ राइट बेल क्लेम कर सकता है 60 दिन खत्म होने के बाद। तो ये सेकंड कंडीशन है जहां पर बेल पे छोड़ना मैंडेटरी है, अक्यूज्ड इज इंटाइटल टू क्लेम बेल एज ऑफ राइट। थर्ड वन इज वेयर नो रीजनेबल ग्राउंड एग्जिस्ट फॉर बिलीविंग द अक्यूज्ड गिल्टी ऑफ अ नॉन बेलेबल ऑफेंस। सेक्शन 437 सब क्लॉज 2 हमने डिस्कस किया कि अगर कोर्ट को ऐसा लगता है कि अक्यूज्ड ने नॉन बेलेबल ऑफेंस किया है या नहीं किया है, ये कंक्लूजन पर आने के लिए और इंक्वायरी की जरूरत है सेक्शन 437 सब क्लॉज 2 में, तो कोर्ट को ऐसा लगता है तो उस सिचुएशन में कोर्ट को बेल पे छोड़ना ही पड़ेगा अक्यूज्ड को। फोर्थ वन इज वेयर ट्रायल बिफोर मैजिस्ट्रेट नॉट कंक्लूडेड विद इन 60 डेज सेक्शन 437 सब क्लॉज 6, कि अगर लोअर कोर्ट में ट्रायल चल रहा है और ट्रायल चल रहा है और अक्यूज जेल में है और ट्रायल जिस दिन शुरू हुआ वहां से 60 दिन के अंदर अगर ट्रायल कंप्लीट नहीं होता है तो उस सिचुएशन में 60 दिन खत्म होते बराबर अक्यूज शैल बी रिलीज्ड ऑन बेल, उसको बेल पे छोड़ना पड़ेगा, मैंडेटरी है। नेक्स्ट वन इज एंड लास्ट वन इज वेयर नो रीजनेबल ग्राउंड एग्जिस्ट फॉर बिलीविंग द अक्यूज गिल्टी आफ्टर कंक्लूजन ऑफ ट्रायल बट बिफोर जजमेंट। अगर ट्रायल कंक्लूड हो गई, कंक्लूड होने के बाद मैजिस्ट्रेट कंफर्म हो गया कि अक्यूज ने ऑफेंस नहीं किया, अब इसको एक्विटल देना है, लेकिन जजमेंट उसको 10 दिन बाद सुनाना है, लेकिन आज ही कोर्ट कंफर्म है कि इसको एक्विटल देना है और अक्यूज अगर जेल में है तो आज उसको बेल पे छोड़ देना पड़ेगा, ये कंडीशन पे कि 10 दिन बाद जब हम जजमेंट सुनाएंगे तुझे कोर्ट में आके जजमेंट सुनना पड़ेगा। सो दीज आर द पर्टिकुलर कंडीशन इन विच द रिलीज्ड ऑन बेल इज मैंडेटरी। सो आई होप यू अंडरस्टैंड दिस टॉपिक, एंड इफ यू अंडरस्टैंड दिस टॉपिक प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल, हिट द नोटिफिकेशन बटन, हिट द लाइक बटन एंड शेयर दिस वीडियो विथ योर फ्रेंड्स। थैंक यू वेरी मच।